लोगों का दिमाग पढ़ना एक कला है। लोगों के बारे में 6 माइंड फैक्ट्स जो आपको शॉक कर देंगे। 1, अगर कोई आदमी लोगों में कम बोलता है तो वह दिमागी रूप से बहुत मजबूत है। वह जानता है कि एक बुद्धिमान व्यक्ति बोलता कम और सुनता ज्यादा है। 2, अगर एक आदमी हमेशा दूसरों की मदद करता है तो कोई ये सोच भी नहीं सकता कि उसको खुद कितनी मदद की जरूरत है, पर वह बेचारे अपनी तकलीफों को दूसरों के साथ शेयर नहीं करते। 3, अगर एक आदमी बहुत ज्यादा सोता है तो समझ लेना कि जीवन में वह खुश नहीं है। 4, अगर एक आदमी ज्यादा झूठ बोलता है तो वो खुद को लेकर इनसिक्योर फील करता है। 5, अगर कोई आदमी लगातार खुद को अलग दिखाने की कोशिश करता है तो हो सकता है उसको पास्ट में ज्यादा प्यार या ज्यादा इज्जत ना दी गई हो। 6, अगर एक आदमी छोटी छोटी चीजों पर रोने लग जाता है तो वह दिल का बहुत ही साफ और दयालु है। यदि आप मेरी इन बातों से सहमत हैं तो कमेंट में राइट जरूर लिखें।